Hello friends, this is Shashank Jain, co-founder of Woodofa Interiors. Welcome to my channel Woodofa. So today we are here at another property in Noida. This is called as Eldeco Amantram. So we have done their 3 BHK house in Eldeco Amantram, Noida. Drawing room space, guys, where we have used a lot of walls, and so let me tell you a story. So Digvijay was a Shiv Bhakt, or rather Digvijay is a Shiv Bhakt, and he wanted to have Shivji, Bholanath ji, in the house. And we were making a more modern house, and we do not know how do we place that inside the house. So what we decided was that we'll use one particular wall, and that should be the main entrance wall, where everybody coming to the house first sense that tone in the house, and then we move forward in the house. If you see in the entrance, the blue colored shelves, so this is a shelf which was made specifically to become a partition, and also the bookshelf. So tomorrow he wants to place books, tomorrow he wants to place decor, and he can place that. So this shelf becomes the partition while doing the entry and into the drawing room, because the drawing room exists, as you see on the screen, right at the entrance. Now if you look at the drawing room or the living area, so we have placed an L-shaped sofa here, and then there is a curtain. The curtain is made till ceiling height. The idea of making it till ceiling height is so that it looks bigger, it looks good in length, matlab wo bada lage aur lamba lage, to yehi uska purpose tha. Whereas the back of the wallpaper we have used the sofa is giving you more premium feel. So this is the dining space, guys, whereas this is also called as a dining room. So per day, like in flats, generally I do not see a separate room which is dining room. So generally drawing room and dining room combination mein hi hota hai, and they are one part of the same space, but we make it this way that it looks different. So here also what we have done is we have used his existing table, unki chairs wahi use kari, unki existing table wahi use kari, but what we have changed is we have changed the top. Since the house has more contemporary feel, थोड़ा modern है, थोड़ा traditional है, इसको mix करके हमने बनाया है. Here we are in the पूजा area, तो हमने servant room को पूजा room में convert कर दिया. So if you can see, this is the पूजा temple area. तो we have added a backlighted panel with it, with a mandir bell and some shelves for the idols. तो ये दोनों तीनों तरफ हम लोगों ने idols and मूर्तियाँ रखी, एंड पीछे से बैकलेट कर दिया. इस बैकलेट के ऊपर आप बहुत सारे डिज़ाइंस बना सकते हैं और बहुत सारा कुछ कर सकते हैं. ये पूरे पूजा रूम का हम आपको एक स्फीयर दिखा रहे हैं कि 360 डिग्री वो पूजा रूम में कैसा दिख रहा है. Master room is always a space where you want to be calm, you want to be relaxed, you want to come back home and you want to stay there for the night. तो ये रूम हमेशा उसी टोन में और आपकी पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट करता है. तो इन दिस केस, इन दिग्विजय केस एंड रितुज केस, हमने क्या किया, द मास्टर रूम को एक बेड लगाया, बेड के पीछे एक टिपिकल अच्छा सुंदर सा मस्ती कलर्ड वॉलपेपर डाला. अब नाउ इंस्टेड ऑफ टेबल लैम्प्स, इंस्टेड ऑफ हैंगिंग लाइट्स, वी हैव यूज्ड वॉल लाइट्स. तो आप ये देखेंगे हमने डबल लाइट वॉल लाइटर यूज़ किया, एंड ये जो अलमीरा है, अलमीरा इज मेड इन वेरी लाइट वाइट टोन. इसके अंदर मार्बल लुक लाइक हमने लैमिनेट लगाया. वी हैव एडेड प्रोफाइल्स, तो रोज गोल्ड की प्रोफाइल से इसकी फील इन्हांस हो गई, एंड ऊपर ट्रैक लाइट लगाने से आपको अंदर लाइटिंग की प्रॉब्लम भी नहीं है. अक्सर हम देखते हैं गाइज कि जब हम अपनी अलमीरा खोलते हैं तो हमें लाइट नहीं मिलती है, या हमें अपने कपड़े नहीं दिखते हैं और हम इरीटेट हो जाते हैं. तो नाउ दिस इज द ड्रेसर एरिया, ये बाथरूम का डोर है. सो मास्टर बेडरूम और बाथरूम के बीच में छोटी सी गैलरी थी, तो उसके अंदर हमने क्या करा, टिपिकल ड्रेसर बनाया, एक तो अलमीरा बनाई प्लस साथ में उसके एक मिरर लगा के वी एडेड सम शेल्फ्स to keep the cosmetics. So here we are in the guest room or the parents bedroom. So isko dual purpose ki tarah use kiya jata hai is ghar mein. So if you can see, there is a wallpaper which is very calm,
and with some flowers and colors. तो वेर इज़ द बेड इज़ प्रिटी सिंपल, ब्राउन कलर का हमने बेड बनाया है इसके अंदर विदाउट अ क्विल्ट सिंस पेरेंट्स आर गोना बी यूजिंग इट. तो इसके अंदर भी हमने एग्जिस्टिंग बेड उनका बॉक्सेस यूज़ कर लिए एंड वी एडेड अ फुटर एंड हेडबोर्ड ऑन टॉप ऑफ इट. सो द कर्टेन्स, द टीवी यूनिट एंड द अलमीरास ऑल आर इन सिंक विद द कलर पैटर्न वी हैव टेकन. दिस इज़ अ हाई ग्लॉस लैमिनेट वी हैव टेकन ऑन द पेरेंट्स बेडरूम वार्डरोब. So this is a very simple TV unit. जिसके अंदर there is a ledge and there is a small storage and TV को हमने directly wall पे place कर दिया. So now let's welcome to the kids room. So they have two daughters and they are very adorable. तो उनके लिए हमने थोड़ा multicolored room बनाया जिसके अंदर there are lot of colors, lot of toys and lot of stuffs. एक bunk bed बनाया and then shelves बनाए in multicolored. And if you see this, इसके अंदर champagne, ब्लू, ऑरेंज, रेड, ग्रीन बहुत सारे कलर्स हैं इस रूम के अंदर. बिकॉज दे आर वेरी स्मॉल किड्स, एक 2-3 ईयर्स की है, अनदर इज 4-5 ईयर्स, सो दे आर वेरी स्मॉल. सो उनके लिए हमने ये बनाया. दे आर प्रीटी यंग गर्ल्स. उनके लिए अब यहाँ पर हमने एक इसकी स्टडी टेबल बनाई. इफ यू सी, तो उसके ऊपर शेल्फ्स है और ये स्टडी टेबल उनको रोज़ नहीं चाहिए, तो जब उनको चाहिए ये ओपन हो जाएगी. दिस इज़ अ स्पेस सेविंग टेबल, इसको खोल दीजिए और आप इसके यूज़ कर सकते हैं. तो ये दोनों उनकी क्यूट चेयर्स हैं, रेड एंड ग्रीन के टोन में. दे लाइक इट अ लॉट. जो उनके टॉयज वगैरह उसके अंदर रखे हुए हैं. दिस इज़ अ बंक बेड जिसके अंदर नीचे स्टोरेज है, नीचे सोने की जगह है, ऊपर सोने की जगह है. So now guys, come back to the kitchen. So this is the kitchen we have designed for them. This is in teal blue color. पूरी किचन हमने तोड़ दी थी जो एल्डिको ने उन्हें दी थी. इसके अंदर हमने टील ब्लू कलर के साथ रोज गोल्ड की प्रोफाइल यूज़ किया है. ब्लैक टॉप है एंड वाइट टाइल्स हैं. इफ यू सी, वाइट के अंदर बहुत छोटा सा पैटर्न है सेल्फ का, वो यूज़ हमने किया है. ये जो आप पाइपलाइन देख रहे हैं ये IGL की पाइपलाइन है, गैस पाइपलाइन है, इसका हम कुछ नहीं कर सकते. सो ये हमें एज इट इज़ रखनी पड़ी. ये चिमनी है जिसके साथ हमने कैबिनेट्स नहीं बनाई ऊपर एंड वी बिकॉज देयर इज अ विंडो तो उसको छोड़ दिया वैसे ही. सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल द एंड. आई होप यू लाइक इट. अगर आपको ये घर पसंद आया हो तो इसको लाइक और कमेंट जरूर करिए. आपको अपना घर बनाना है तो प्लीज़ हमें कॉल करें. नंबर आपको टाइटल में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड समबडी फ्रॉम आर टीम विल बी गेटिंग बैक टू यू. सो द आइडिया इज़ वी गिव यू द एंटायर टर्नकी सॉल्यूशंस, डिज़ाइन एंड बिल्ड पूरा हम करके आपको देते हैं. सो आपको अलग अलग कॉन्ट्रैक्टर्स को चेज नहीं करना पड़ता, आपको अलग अलग डिज़ाइनर्स को चेज नहीं करना पड़ता. आप एक जगह हमारे पास आएँ एंड वी डू द एंटायर स्टफ़ फॉर यू. थैंक यू सो मच.